today. To do service means to climb on the heart, to climb on Bab Dada's heart. Bab Dada speaking to Munni Ben and Nilu Ben. Nilu Ben. Service doesn't go to waste. But it gives you multi-million fold benefit. It's good. Bab Dada is giving congratulations, especially speaking to Nilu Ben. Moini Ben's not been well since the last meeting. Has had fever, so she's come to meet Baba now. Your double service. Baba speaking to Daddy Janki, you have the responsibility of the countries abroad and also of India. So that is saying you have kept your vision on me, and it's a wonder of your vision. Not just in the vision, but in the heart. So that is saying you've kept me in your heart, in your vision, you've placed me on your head. Baba has to draw attention. Bab Dada has seen that those who are the instruments, Pandavas or Shaktis, all of you who are instruments, you are all doing your work very well. And Bab Dada is pleased. Bab Dada is pleased when he sees that each one is looking after their responsibility very well. Working together, one does something and 10 others give their cooperation. It's moving along in this way, and it will continue to do work in this way. So the sacrificial fire is successful. All of you are the embodiments of success. Everyone is moving along well. Bab Dada can't see anyone who is maybe not doing so well. All of you are doing everything very well. Whatever each one of you is an instrument for, you are looking after that responsibility. But Bab Dada is now speaking about completion and perfection. But all of you are doing everything very well. Moini Ben was saying to Baba, I don't know whether I would have been able to come here today to meet you or not.
She was thinking maybe she wouldn't be able to come because she's not been well. She's thinking today's the last meeting with Baba. How will I be able to go? Baba saying, you've come in your position on that chair, so you're not going to leave Baba just like that. So now we have to bring about the completion. Everything's moving along, it will continue to move along. Baba will send a message. Daddy Nirmashanta. You have become an image of visions in the yagya. Everyone is happy looking at your face. Baba is speaking to Nirmal Shanta Dadi. Now our three senior brothers are presenting bouquets to Bab Dada. Instrument souls, either Shaktis or Pandavs, they are doing good task. They are doing good. And in the future as well, they have to be doing good and expand the services of the yagya and reveal Bab Dada on a larger scale. Everyone should understand who is the one doing it. God has come, our Baba has come. They should get this feeling. Everyone should get this feeling. They try to do this. They have arrived till Brahma Kumaris. Brahma Kumars and Kumaris are good. They say this. But revelation has to happen. Do such tapasya and plan for service in which this has to be proved and everything else is good. Whatever is happening is good.
each one is doing their service very well. And the transformation that needs to happen, you need to pay attention to that. There is a Kumbh Mela in Haridwar, and Brij Mohan Bhai is saying that he is going there where there are lots of sannyasis. Baba is saying, so see if you get a companion there and create a group there. You have blessings of Bab Dada in every step. Ushaben is saying that Dadi Janki is going to Bombay on 17th, 18th and 19th of April. Baba is saying, yes, it's very good, but take care of your health. According to the accounts, the year ends here. Ramesh Bhai is saying that. And congratulations for the new year, Baba is saying. Sudesh Didi is showing the picture of the retreat center that's being bought in Germany. She's explaining about that to Baba. There's a small river, there's a pond, and Baba is saying, did everyone like it? Yes, everyone has liked it and they wanted to take this. Okay, very good. I got your message. अब इसके पश्चात प्यारे बाबा को भोग स्वीकार कराया जाएगा. Now bhog will be offered to Bab Dada now. भोग स्वीकार कराने का सुंदर दृश्य हम सभी रहते ही रहते हैं. तो आज हम जितना आवेग स्थिति में बैठेंगे तो उस आवेग स्थिति के द्वारा बाप दादा हमें हर संकल्प का रिटर्न देंगे. इसलिए भोग के समय कोई भी आवाज़ नहीं करेगा और प्यारे प्यारे बाबा को हम देखेंगे. और प्यारी प्यारी दादी जानकी जी, आप सबकी तरफ से प्यारे बाबा को भोग स्वीकार कराएंगे. देखिए कितना सुंदर लग रहा है. बाबा हमारे सामने हैं, हम बच्चे बाबा के सामने बैठे हैं. बाप और बच्चों का मेला कितना सुंदर है, कितना प्यारा है. और इस प्यारे मिलन में, मेले में हम सदा बाप के स्नेह में झूमते रहें, बाबा को देखते रहें. बाबा भी दादी को देख रहे हैं और आप सबको भी देख रहे हैं. अभी कोई भी नहीं उठेगा, ऐसा सुंदर मौका कब फिर देखने को मिलेगा. बिल्कुल अव्यक्त होकर के दृश्य देखें. Yeah.
देखिए दादी जी आप सबकी तरफ से बाबा को भोग स्वीकार करा रही हैं। आप करतल ध्वनि से अपनी खुशी प्रकट कर सकते हैं। आज भी दे दे कोई उठेगा नहीं, आवाज नहीं, पालना साकार। आप सभी को भी बाबा खिला रहे हैं, देखिए बाबा आप सबको भी खिला रहे हैं। हॉल में टोली बांटने वाले भाई बहने ध्यान देंगे कि सबको हॉल में बैठे हुए भाई बहनों को टोली देंगे, लेकिन खड़ा नहीं होगा कोई भी, ताली खड़े होकर के ताली नहीं बजाएंगे, बैठ करके बजाएंगे। और टोली बांटने वाले भी इस बात का ध्यान देंगे कि हॉल में बैठे हुए सभी भाई बहनों को टोली देंगे। और शिव बाबा का झंडा भी आप अपने हाथ में रख करके बैठ जाइए, खड़े होकर के नहीं, बाबा देख रहे हैं। हॉल में सब बैठ करके प्यारे प्यारे बाबा को देखेंगे। स्थान पर बैठे रहे, कोई भी आगे ना बढ़े। आज भी देते हो बाबा पालना साकार की, आज भी देते हो बाबा पालना साकार की। जो भी बहनें खड़ी हैं
भी आप बैठ जाएंगे। आज भी देते हो बाबा पालना साकार की, घर के जाते सब यहाँ से झोली तेरे प्यार की। आज भी देते हो बाबा पालना साकार की, आज भी देते हो बाबा पालना साकार की। बहनों की तरफ जो भी बहनें खड़ी हैं कृपया आप बैठ करके बाबा को देखेंगे। बाबा की प्यारी प्यारी माताएं, बाबा आप सबको देख रहे हैं। कहाँ मिलेगा बाबा ऐसा सतयुग में तेरा प्यार हो, सतयुग में तेरा प्यार। कहाँ मिलेगा बाबा ऐसा सतयुग में तेरा। हॉल में बिठाने वाले भाई बहने ध्यान देंगे, सतयुग में बाबा की प्यारी प्यारी माताएं बाबा के स्नेह में इतना खो चुकी हैं कि बाबा भी उन्हें देख रहे हैं, लेकिन आप सभी अविक स्थिति में बाबा के मिलने के दृश्य का पूरा लाभ ले सकेंगे। भाई जो भी खड़े हैं वह बैठ करके बाबा को देखेंगे और हॉल में बिठाने वाले भाई बहने ध्यान देंगे कि जो भी भाई खड़े हैं वह बैठ जाएंगे। बाबा आप सबको देख रहे हैं, बाबा की स्नेह भरी दृष्टि आप सभी के ऊपर पहुंच रही है। देखिए बाबा की प्यार की दृष्टि आप सभी के ऊपर पहुंच रही है। सब बैठ करके बाबा को देखेंगे। सुनाए का मुरली बहा बाबा बिना दिल लगेगा कहाँ। कौन सुनाए का मुरली बहा बाबा बिना दिल लगेगा। भाइयों की तरफ भाई सभी बाबा को देखें, कौन बाबा आपको देख रहे हैं, कोई भी भाई खड़ा नहीं होगा। बाबा कौन करेगा तेरे सिवा बाबा, रोज हमें श्रृंगार हो, कहाँ मिलेगा तेरा प्यार। प्यारे प्यारे बाबा के वरदान हम सभी के पास दृष्टि द्वारा पहुँच रहे हैं, और जो खड़ा रहेगा उसके पास वरदान नहीं पहुँच पाएंगे, इसलिए बैठ करके ही बाबा के वरदानों को लेंगे। हॉल में बिठाने वाले भाई बहने ध्यान देंगे कि जो भी भाई खड़े हैं वे बैठ करके बाबा को देखेंगे। माताएं बाबा आप सबको देख रहे हैं। ज्ञान रत्न से भाई सब बैठ जाएं, मीठे मीठे बोल सुनाते हो। अभी तो बाहों में छुलाते हो। सभी भाई बाबा को देखें, लेकिन बैठ करके देखेंगे, कोई भी भाई खड़ा नहीं रहेगा। सजाते हो बाबा आप सबको देख रहे हैं, और बाबा की मधुर दृष्टि आप सभी माताओं के पास पहुंच रही है। तेरा बाबा कैसे भूलेंगे तेरा बाबा, प्यार और दुलार हो, सतयुग में तेरा प्यार हो, सतयुग में। प्यारे प्यारे बाबा की प्यारी प्यारी भोली भोली माताएं बाबा आप सबको देख रहे हैं, और आप बैठ करके चोली भी लेंगे, लेकिन भाई भी देखेंगे, और गोपी वल्लभ की गोपिकाएं और गोप को भी गोपी वल्लभ देख रहे हैं कि किस प्रकार से
आप खड़े हैं, लेकिन जब आप बैठ जाएंगे तो आपके प्रभु मिलन के सुंदर दृश्य सारे विश्व के अंदर लोग देखेंगे। लेकिन सब बैठ जाएं, हॉल में बिठाने वाली माताएं ध्यान दें, भाई भी ध्यान देंगे, सबको बिठा दें, कुमारियां जो खड़ी हैं सबको बिठा दें, पीछे माताएं गाते रहेंगे हर पल बाबा, गाते रहेंगे हर पल बाबा। हॉल में ड्यूटी वाली माताएं सब माताओं को बिठा देंगे और कोई भी भाई खड़ा नहीं होगा। हॉल के भाई ध्यान दें, सब भाइयों को बिठा दें, सब भाई बैठ जाएं, बाबा देख रहे हैं। बाबा ऐसा सतयुग में तेरा प्यार हो, कोई भी आवाज नहीं, अव्यक्त स्थिति में बैठेंगे, अव्यक्त बाबा से मिलन मनाएंगे। इस सीजन के अंदर वरदानों से जितनी भी झोली भरना चाहें भर सकते हैं, लेकिन बैठ के भरेंगे, खड़े होके नहीं। कहाँ मिलेगा तेरा प्यार बाबा, कहाँ मिलेगा तेरा प्यार बाबा, कहाँ मिलेगा तेरा प्यार। साथ का अनुभव बड़ा निराला है, तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है। मिले न स्वर्ग में वो सुख लुटाने वाला, बाबा के विशेष रत्नों को आज बाप दादा दूसरे मंच से ही आपको दृष्टि के द्वारा वरदान दे रहे हैं। सभी माताएं बाबा के विशेष रत्न सब बैठ करके बाबा को देखेंगे। टीचर्स बहनें जो खड़ी हैं वे भी बैठ जाएं। माताएं और भाई, बाबा आपको देख रहे हैं, आप बाबा के कितने लाडले हो, कितने सिक्की लदे हो, सिक्की लदे बच्चों को बाबा बहुत स्नेह दे रहे हैं, लेकिन आप बैठ करके वो स्नेह लेंगे। माताएं सब बैठ जाएं, कोई खड़ी नहीं रहेंगी, टीचर्स बहने भी कोई खड़ी नहीं रहे, सब बैठ जाएं। हॉल की ड्यूटी वाली बहने ध्यान दें, आप पीछे भी देखें। बड़ा निराला है, तेरी आँखों से पीते हम है अमृत प्याले, बड़ी जतन से छुपा कर नजर में हो पाले। तुम्हारे याद के मोती, हॉल में ड्यूटी की माताएं और भाई, टीचर्स मैंने आप ध्यान देंगे, सामने का दृश्य देखें किस प्रकार से हॉल में बिठाने वाली माताएं, देखिए सब उड़ते पंछी को बिठा दें। अभी तो उड़ना नहीं है, बाबा के सामने बैठना है, कोई भी खड़ा नहीं होगा। बाबा कहते हो यही बच्चे, हॉल में बिठाने वाली माताएं सभी माताओं को बिठा दें, कोई खड़ी नहीं होंगी, सब माताओं को बिठा दें। लाडलो मेरी आवाज तुम्हीं, मेरी दुनिया में तेरे दम से उजाला है।
तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है। तेरी नजर का असर दिल में तुम्हें जान लिया, दिल ने दिल में ही अपना तुझे सब मान लिया। दिल के ताऊस हॉल में बिठाने वाली माताएं बहने और टीचर्स बहने भी इस बात का ध्यान देंगे कि बाबा के रतन कोई भी खड़े नहीं रहेंगे। बाबा के दिल रूपी तख्त पर आप बैठ सकते हैं, लेकिन खड़े नहीं होना है। बाबा का दिल रूपी तख्त बहुत विशाल है, आप बाबा के तख्त पर विराजमान हो जाएं। और जब बाबा के तख्त पर विराजमान होंगे तो आज बाबा आपको ताज पहनाएंगे, तख्त देंगे, माला पहनाएंगे, लेकिन जो बैठेंगे उन्हें ताज मिलेगा, तख्त मिलेगा। जो खड़े रहेंगे उन्हें ना ताज मिल पाएगा ना तख्त मिलेगा, इसलिए सब बैठ जाएं। अभी बाबा आपको ताज और तख्त देंगे, सब बैठ जाएं। बच्चे इन सिक्की लदे बच्चों को देखकर बाबा कितना खुश हो रहे हैं, लेकिन सिक्की लदे बच्चे सब बाबा के दिल तख्त पर बैठ जाएं। लदी माताएं आज बाबा प्यारे प्यारे बाबा हमारे सामने हैं, बाबा से मिले और बैठ जाएं। हॉल में बिठाने वाली माताएं सब माताओं को बिठा दें।
से गाफिल है फिकर की तोड़ हर जंजीर दी गम से गाफिल है फिकर की तोड़ है जंजीर दी जिंदगी जीने की हमको एक नई तदबीर दी आपने बाबा शांति। अभी आप देखिए आपके सामने मधुर वाणी ग्रुप खड़ा है जो बाबा के लिए बहुत सुंदर गीत प्रस्तुत करेगा, लेकिन सब बैठ करके सुनेंगे। माताएं देखिए मधुर वाणी ग्रुप बाबा को बहुत धन्यवाद देगा, आप सभी के लिए बहुत प्यार भरी याद देगा, इसलिए सब माताएं बैठ करके बाबा को देखें। हॉल में बिठाने वाली बहनें माताओं को बिठा दें, कोई भी माता खड़ी नहीं होगी तब तक मधुर वाणी ग्रुप गीत शुरू नहीं करेगा। सब माताएं बैठ जाएं, भाइयों की तरफ भाई भी बैठ जाएं, एक भी माता खड़ी नहीं रहेगी। जब सब बैठ जाएंगे तब हम सब मिल करके प्यारे प्यारे बाबा को थैंक्स देंगे, गीत गाएंगे। मधुर वाणी ग्रुप आप सबकी तरफ से सुंदर गीत प्रस्तुत करेगा। एक भी माता खड़ी नहीं हो, सब बैठ जाएं। देखिए बहुत अच्छी हैं, सब जल्दी जल्दी बैठ गई हैं, बहुत अच्छी माताएं बैठ गई।
उसके लिए। हेलो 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 आपकी सेवा तो बाबा सवाल।
शुक्रिया जो किया प्यारे प्यारे बाबा हमसे विदाई लेंगे। मन तो नहीं करता कि बाबा हमसे छुट्टी लें, लेकिन बाबा सदा हमारे हृदय में हैं। हम बाबा के हृदय में समाए हुए हैं। और ओम शांति। सभी बैठे रहेंगे जब तक गुलजारदा जी वापस आए। हम गुलजारदा जी को बहुत बहुत थैंक्स देंगे, पूरी सीजन में बाबा से मिलाया। कल प्रातः अमृत वेले का गीत 5:30 होगा, 7 से 7:30 बजे योग, 7:30 बजे मुरली क्लास होगी, और उसके बाद प्यारे बाबा को भोग स्वीकार कराया जाएगा।
और जिन भाई बहनों ने सौगात नहीं ली हैं, वह भोग के पश्चात दादी इस मीटिंग हॉल में बैठेंगी जहां पर उन्हें सौगात मिलेगी। टुमारो मॉर्निंग एट 5:30 देयर विल बी अमृत वेला सॉन्ग, 7 to 7:30 मेडिटेशन, 7:30 मुरली क्लास विल बिगिन and after that bhog will be offered to Baba. We will keep on sitting till Gulzardari comes back and we will say thanks to Gulzardari and who made us to meet Baba during the whole season when Gulzardari comes back. After that, all are those who have come from Gyansarovar and Pandabhavan will assemble in front of transport department to take buses for going back to Pandabhavan and Gyansarovar. Make sure all are standing behind you. Make sure about your belongings. When you leave the Diamond Hall, please check your belongings and make sure about yourself. Everyone is coming close to you. Be careful about this.